निसान अल्टीमा 2015-16 मॉडल है। कस्टमर का कंप्लेंट है चाबी का लाइट ऑन है और गाड़ी क्रैंक भी नहीं हो रहा है और स्टार्ट भी नहीं हो रहा है। अभी डायग्नोस करते हैं कस्टमर का कंप्लेंट, फिर देखते हैं कि क्या मसला है। लास्ट में इस गाड़ी का वायरिंग डायग्राम आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि इसको कैसे काउंट करते हैं ECM पिन को। अभी ये जो है चाबी का लाइट भी ऑन है, रेडिएटर फैन भी डाले के और क्रैंक भी नहीं हो रहा है इंजन। ये 2015 निसान अल्टीमा 4 सिलेंडर गाड़ी है। अभी बिल्कुल कुछ नहीं हो रहा है इसमें। हमने प्रेस किया, चाबी का लाइट ऑन है, वो भी ऑफ नहीं हो रहा है। इंजन लाइट भी ऑन है। तो सबसे पहले इसके सारे फ्यूज़ को डायग्नोस करेंगे, जितने भी फ्यूज़ है सारे को डायग्नोस करेंगे। यहाँ पे ये IPD मीटर है, इसके अंदर पूरा कोई केला है, इसके अंदर ज़ोरदार तरीके से वायरिंग के अंदर कोई केला है इसमें। और इग्निशन के रिलेटेड टूल यहाँ पे IPD मीटर के अंदर होते हैं। इसका फैन भी डायरेक्ट है, इंजन लाइट ऑन होता है लेकिन फैन भी डायरेक्ट है। तो अभी हम इसका एक एक वायर चेक करते हैं। मैंने कंप्यूटर सब को खोल दिया है, कंप्यूटर को चेक किया है, कंप्यूटर अंदर से बिल्कुल सही है, फ्यूज़ भी सब के सब सही है। पिन नंबर 109, पिन नंबर 109 में पॉजिटिव नहीं आ रहा है। सब फ्यूज़ सही है लेकिन पिन नंबर 109 में पॉजिटिव नहीं आ रहा है। ये इसका फ्यूज़ है, ये 15 एम्पेयर का किसी ने ओल्ड मॉडल का फ्यूज़ लगाया है। अभी हम इसको फ्यूज़ को भी रिप्लेस करते हैं और फिर चेक करते हैं कि इसमें पॉजिटिव आ रहा है कि नहीं आ रहा है, लेकिन फिर भी इसमें पॉजिटिव नहीं आ रहा है। ये फ्यूज़ मैंने निकाल दिया, दूसरा फ्यूज़ डाल दिया सेम से, फिर भी नहीं आ रहा है। लेकिन इसका वायरिंग के साथ कोई केला है, कनेक्शन किया है हमने, कंप्यूटर भी इसका खोल दिया है, तो कंप्यूटर का अंदर कोई इशू नहीं है। ये पिन नंबर 109 ECM का, इसमें टोटल 128 पिन्स है। 128 पिन्स है ECM में, 109 नंबर में पॉजिटिव नहीं आ रहा है। ये अभी मैंने जब चेक किया डीपली तरीके से, तो इसकी वायरिंग जाली पड़ी है। ये वायरिंग आप देख सकते हैं, ये बिल्कुल जाली पड़ी है। अभी हम इस वायरिंग को पूरा रिपेयर करेंगे, उसके बाद इंशाल्लाह गाड़ी बिल्कुल सही हो जाएगा। ये वायरिंग में इशू है। इसके जो पिन है इसको कैसे रीड करते हैं इसके बारे में अभी बताते हैं। इसमें 3 कनेक्टर है, टोटल 3 कनेक्टर है और इसमें 128 पिन है, 128 पिन है। ये पिन 1 यहाँ से शुरू होता है, लेफ़्ट साइड से आपने काउंट करना है। यहाँ से शुरू होता है 1 2 3 और ये 4, फिर ये 5, फिर ये 6, फिर 7, फिर 8, इस तरह काउंट होता है। ये 9 हो गया, ये फिर 10 हो गया, इस तरह इसको काउंट किया जाता है। 128 पिन इसमें टोटल आते हैं। ये 48 तक, इसमें 48 तक पिन है और फिर 49 से 96 तक ब्राउन कलर में है। यहाँ पे ये 48 आएगा, फिर 49 इससे चालू होगा,
यहाँ से 49, 50, फिर 51, 52 इस तरह इसको काउंट किया जाता है। तो ये जो है ग्रे कलर का ये लास्ट वाला कनेक्टर है। फिर यहाँ से 97, 98 इस तरह काउंट को इसका किया जाता है। ये लास्ट वाला पिन जो है 128 है। इस तरह इसको काउंट किया जाता है। और इसमें जो 109 वायर है इसमें पॉजिटिव नहीं आ रहा था, वहाँ से वायर जाला पड़ा था, इस वजह से ये मसला कर रहा था। इसका नंबर है 109 नंबर पिन, 109 नंबर पिन। तो इस तरह अपने ECM के वायरिंग डायग्राम को रीड करना है। अभी हम इस सारे वायरिंग को रिपेयर करेंगे और फिर आप लोगों के साथ वीडियो शेयर करते हैं। अभी बिल्कुल ECM बिल्कुल ज़बरदस्त है, रिपेयर कर दिया इसका वायरिंग। गाड़ी बिल्कुल सही स्टार्ट है। गाड़ी बिल्कुल सही है। ECM का पिन आउट आपने कैसा रीड करना है, कैसे इसको डायग्नोस करना है, एक और वीडियो में पूरा वायरिंग डायग्राम शेयर करूँगा।